बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे घर में मेहमान आए हैं तो मैंने हलवा बनाया है। माशाल्लाह माशाल्लाह, ये आप देख सकते हैं। ये देखें माशाल्लाह, ये बर्तन को छोड़ गया है। ये बड़ा ज़बरदस्त हलवा बन गया। ये देखें ना माशाल्लाह, ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। अब मैं आपको गार्निश करके बताती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब मैंने जी डिश आउट कर लिया है माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखें जी, हमारा हलवा कितना ज़बरदस्त बन गया। अल्लाह ताला खाने वालों को नसीब करे, देखने वालों को भी अल्लाह ताला खुश व खुर्रम रखे। अच्छा लग जाए तो शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अपनी बहुत सारी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम।